आज ये इतने बड़े बॉक्स में मैंने क्या मंगवा लिया जिसके कारण मुझे मम्मी की डांट भी सुनने को मिल गई। हर मिडिल क्लास आदमी का एक सपना होता है कि उसके पास आईफोन हो एंड नाइकी के जूते हो। अब आईफोन के लिए तो मुझे कहीं से चीरा लगवाना पड़ेगा, लेकिन जूते तो मैंने बिना चीरा लगाए ही ले लिए। तो मेरे हाथ में है मेरी अक्स की सौतन, क्योंकि अक्स से ज़्यादा प्यार मैं जूतों से ही करता था, तभी बेचारी मेरा काट के चली गई। खैर मुद्दे पे आते हैं, सौतन पे आते हैं, तो चलो अनबॉक्स करते हैं। तो मैं इसे यहाँ से कट कर देता हूँ और ये क्या, ये तो एक कट में ही पूरा का पूरा खुल गया और इसमें निकला एक और बॉक्स जिस पे लिखा था नाइकी, जिसको ओपन करने पर निकलते हैं चमचमाते जूते। क्या ही खूबसूरत लग रहे हैं। तो चलो पहले अच्छे से चेक कर लेते हैं, सही तो है ना, कहीं से टूटे फूटे तो नहीं मेरे दिल की तरह। शुक्र है सही है, चलो ट्राई करते हैं। और ये मैं गया और ये लग रहे हैं कुछ ऐसे। आप लोग बताओ कैसे लग रहे हैं मेरे पे।